चेन्नई राइनोस पर अब प्रेशर नजर आ रहा है। They have lost 2 wickets in heat. अब जरूरी होगा यहाँ पर पूरी तरह मजे लेते हुए सीसीएल का यहाँ पर चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलोर। अच्छी गेंद अंदर आती हुई, अच्छी रनिंग बिटवीन विकेट। चेन्नई राइनोस को यहाँ पर अच्छी क्रिकेट खेलनी होगी, अच्छे बल्लेबाजी करनी होगी। 2 विकेट्स खो चुकी है चेन्नई राइनोस और ये देखिए नन्ना मुन्ना फैन, छोटा सा स्टार फैन, how cute. She too is enjoying the game. How sweet. It's great to see cute adorable people in the audience as well. ये आपने शी कैसे लगाया? शी टू कैसे? देखिए आप रिस्ट देखेंगे तो बैंगल्स भी देख सकते हैं सर। ये आंखों का कमाल है। It's about loving people. इसीलिए मैं और अजय आपकी इतनी तारीफ करते हैं। बहुत सूझबूझ वाले इंसान हैं आप। Celebrate simplicity. वैसे मैं बताऊं, simplicity से याद आया शांतनु, son है of the great K. Bhagyaraj, who's a legendary director in the South Indian film industry. उनकी सिस्टर भी एक एक्ट्रेस है और साथ में इनका एक फिल्म था लव इन हैदराबाद, जो ब्लॉकबस्टर फिल्म था और आज तक लोग इस फिल्म की जय जयकार करते हैं। बहुत ही अच्छी गेंद, एक ही रन मिलेगा यहाँ पर। अगर हम बात करें बॉलिंग की, कर्नाटका बुलडोजर्स बहुत सटीकता से गेंदबाजी करती हुई, वो जानती है कि लक्ष्य तो बहुत बड़ा है लेकिन वो बिल्कुल भी कंप्लेसेंट यहाँ पे नहीं हो सकते। 176 रन बनाने हैं सिर्फ 92 बॉलों में, तो बड़ा टास्क जरूर है लेकिन हमने मैचेस बदलते देखे हैं। 2020 क्रिकेट, आखिरी बॉल तक आप कुछ नहीं कह सकते क्या होगा। फिलहाल अच्छी गेंदबाजी कर्नाटका के द्वारा। जी हाँ, वेरी साइलेंट ओवर। टाइट bowling and it's getting tougher for Chennai Rhinos. ये लीजिए नारी शक्ति। और एक और एग्जांपल ऑफ नारी शक्ति, दोनों दूसरे डायरेक्शंस में देख रहे हैं। लड़ाई झगड़ा हो गया क्या आपस में? अरे बात कर लो लेडीज, इट्स ओके। आप नारियों का माइंडसेट बहुत अच्छा रीड करते हैं। और वैसे ही बॉल को रीड करना होगा यहाँ पर चेन्नई के द्वारा। खेल दिया है। In the air! Is that going to be a much needed boundary? Oh no. Over. 5 overs done. And it's going to be another run. 39 for 2 in 5 overs. Oh, there you go. Another pretty lady here. And Ritinder ji, आप जानते हैं कि कैसे fan following of these lovely ladies in this beautiful city of Bengaluru. फैन फॉलोइंग डज मैटर और इसकी जरूरत है अब चेन्नई राइनर्स को। और यहाँ पे एक बड़ा विकेट क्रॉस द लाइन खेल दिया है और ये सेलिब्रेशन। शर्मा आज इनके लिए बड़ा गेम, शानदार बल्लेबाजी की और क्या बॉलिंग कर रहे हैं। पूरी तरह लगता है इस समय मुश्किल में डाल दिया है चेन्नई को। शानदार बॉलिंग और ये देखिए पार्ले क्राउड पूरा लुत्फ उठाता हुआ सीसीएल का। सही है सिद्धार्थ। जी हाँ, सीसीएल का अलग ही मजा है। What a ball! And Karnataka on a rampage. 3 wickets back to back. The game firmly in the Chennai Rhinos' hands and getting into the favor of Karnataka. Karnataka on a roll. $39 for 3 in 5.1 overs. बेहतरीन गेंदबाजी यहां पर कर्नाटका बुलडोजर्स के द्वारा। तीन विकेट खो चुकी है चेन्नई राइनोस। यहां पर वाइड बॉल, इसको बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकती इस समय। कर्नाटका सटीकता से गेंदबाजी कर रही है, अच्छी फॉर्म को। सोमन रंगनाथन, जी हाँ, सीसीएल की ये भी फैन है एंड अ वुमन ऑफ सब्सटेंस एंड अ स्माइल टू डाई फॉर। हेलो जी, एंजॉयिंग द गेम। ये हम लोग को सुन रही हैं वो इस वक्त, उनकी आंखों से पता चल रहा है। किसी और को सुने ना सुने, आपको तो जरूर सुनेगी। सिद्धार्थ, आपका जो जादू है ना सीसीएल पे बहुत ज्यादा छा गया है और इनका जादू भी। शर्मा ने तो आज कमाल कर दी है। With the bat and with the ball as well, all-rounders roll to perfection. जी हाँ,
And there you go, cracker of a shot. 4 runs. एक रेयर लूज बॉल, फुल टॉस। निराश होंगे इस बॉल से जरूर। 4 रन मिले, बहुत जरूरत है ऐसे चौकों की चेन्नई राइनोस को। पृथ्वी बल्लेबाजी कर रहे हैं और वो चाहेंगे एक बड़ा नॉक यहां पे खेलें अपनी टीम के लिए। खराब गेंद, सिर्फ दिशा दी कवर बाउंड्री की तरफ और निराश शर्मा यहां पर। It looks like Sharma's day today. Oh, another full toss, another boundary. थोड़ी सी अपनी लय को खोते हुए शर्मा यहां पर। और पृथ्वी, वाकई में पृथ्वी हिला रहे हैं इस वक्त। फिलहाल चलते हैं एक और महिला के पास, द वुमन ऑफ सब्सटेंस, नारी शक्ति रॉक्स। Poppy, over to you. Well, I have Mr. Ganga Prasad, who's the owner of the Chennai team. Welcome here. Your team needs a little bit of magic right now. Definitely, I hope that we are going to do always magics. We are going to win. We confidently can say we can always do well. Tell me about your association with CCL. Yeah, we are having. I am an association CCL director. I am Chennai Rhinos owner also. I am the whole owner of Chennai Rhinos. How long have you been with CCL? Last 6 years. And what has changed every year? No, every year we are going to change lot of new things we are bringing. Last year we kept a Little Hearts program. This year we are keeping as a charity of Chennai floods. We are doing something, and we want to introduce lot more things into the next year. Again, lot of surprises we want to bring into the system. What surprises are you going to get? Are you going to get new players, new actors to play? Yeah, new actors to play. Actresses? What about actresses? Will you get them also to play? Oh, definitely. Yes. We want to introduce new boys, and again we want veteran great actors also. We want to mix that. I want you to give out a message to your team right here on this camera. Yeah, my team is doing well. Actually, really they have to gear up for next match. This is again first match they are doing here. Next match I hope that they can do well, and this match also I am hoping lot. And last year they came to final. They got 2 times cup. This year also I hope definitely they will do better. Next year whatever they expect, definitely we will change. We will do accordingly. Well, thank you very much.